महोबा के लगभग जितने भी इंस्टाग्रामर हैं वो यहाँ पर आकर रील ज़रूर बनाते हैं। और हमको ऐसा लगता भी है कि हमारे शहर का ये रेलवे स्टेशन जो है, इसने कई इंस्टाग्राम और यूट्यूबर को एक नया मौका दिया है। तो आज मैं फिर भी, क्योंकि मेरी भी पहले जो रील थी ना वो इसी जगह की वायरल थी, तो मेरे लिए भी बहुत लकी प्लेस है ये। तो महोबा के जो लोग भी हैं जो अभी लगातार सोशल मीडिया में नया वर्क कर रहे हैं, उन लोगों से मेरा कहना भी है कि दोस्तों एक बार यहाँ आके रील ज़रूर बना लेना, क्योंकि इस जगह ने बहुत सी रील वायरल कराई है। थैंक यू।